तो आज के इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है या फिर से कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे करेंगे। तो सेटिंग ऐप ओपन करिए। यहां पर आपको मोबाइल नेटवर्क का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा और दोनों के दोनों सिम के यहां पे ऑप्शंस आ जाएंगे। बाकी जो भी सिम से आप कॉल करते हैं या फिर से कॉल आता है तो उस सिम पे सेलेक्ट कीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पे सिम 1 सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर दोस्तों सबसे नीचे में ऑपरेटर का ऑप्शन दिया गया है। आपके मोबाइल में ये मोबाइल नेटवर्क करके भी ऑप्शन हो सकता है, तो उस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऑटो सेलेक्ट को यहाँ पे ऑफ कीजिएगा और यहाँ पे एक पॉपअप आएगा नीचे में, तो ऑफ पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। थोड़े टाइम के लिए ये सर्चिंग लेगा। सर्चिंग लेने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और जितने भी सारे अवेलेबल नेटवर्क्स रहेंगे वो यहाँ पे शो करने लगेगा और हायर नेटवर्क पे ये बेसिकली ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जियो ट्रू 5G पे ये ऑटोमेटिक सेट हो चुका है, तो इससे आप ऑन कर देना है, इनेबल कर देना है। फिर बैक आइएगा। बैक करने के बाद नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिएगा और ऐप्स या एप्लीकेशन करके ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर क्लिक करें। फिर फर्स्ट नंबर पर ऐप मैनेजमेंट में भी आपके फ़ोन में ये ऐप मैनेजर करके भी ऑप्शन हो सकता है, तो इस पर क्लिक करें। फिर नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिएगा और डायलर एप्लीकेशन ढूंढने के बाद उस पर क्लिक कीजिएगा। फिर दोस्तों परमिशंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, नीचे की ओर स्क्रॉल करें और माइक्रोफोन वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और यहाँ पे अगर ये डोंट अलाउ हो रखा है तो इसे अलाउ कर दीजिएगा और ऑलरेडी पहले से ही ये अलाउ है तो इसे अलाउ ही रहने देना है। फिर कंट्रोल सेंटर ओपन कीजिएगा और फ्लाइट मोड को ऑन कर लीजिएगा। इतना करने के बाद फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कीजिएगा या फिर से आप रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा तो आप किसी को कॉल लगा के चेक कर सकते हैं।